नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट डॉक्टर संजय गुप्ता। हमारे यूट्यूब चैनल DRSKG नेचुरल उपचार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हमारे चैनल पे आपको प्राकृतिक नुस्खे बताए जाते हैं जिसका किसी प्रकार का साइड इफेक्ट नहीं होता है। यह नुस्खा बहुत ही आसान होता है जो आपके आसपास एवं आपके घर में, आपके किचन में 24 घंटे मौजूद होता है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि बलगम वाली खांसी को कैसे ठीक करें, क्योंकि कुछ लोगों में देखा गया है कि उन्हें बलगम आता है, बहुत ज़्यादा बलगम आता है, खांसते हैं तो भर भर का बलगम निकलता है और खांसी ठीक नहीं होती है। तो अगर ऐसी समस्या है तो आप इस नुस्खे को कुछ दिन प्रयोग करेंगे तो आपका बलगम पानी बनकर बाहर आ जाएगा और खांसी आपकी ठीक हो जाएगी, सांस की समस्या ठीक हो जाएगी, बलगम आना बंद हो जाएगा और आप अपने आप को स्वस्थ महसूस करेंगे, आप एक्टिव हो जाएंगे और इस खांसी से निजात पा लेंगे। दोस्तों, आइए जान लेते हैं कि हमें करना क्या है। इससे पहले यदि आप हमारे वीडियो पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें तथा बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारे आने वाली सारी वीडियो आपको आसानी से मिल सके और आप हमेशा स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। दोस्तों, आपको करना क्या है, यदि आपको बलगम वाली खांसी है तो आपको रात में 1 गिलास पानी के अंदर 2 चम्मच अजवाइन को धोकर उस पानी में डाल दीजिए। सुबह में उस पानी को आपको क्या करना है, अजवाइन उसी में रहेगा, पानी वही रहेगा, उसमें एक ताजे पीपल के पत्ते को डाल देना और अब आपका जो पानी के अंदर अजवाइन और पीपल का पत्ता हो गया उसे अच्छी तरह से उबालना शुरू कर दीजिए। जब उबलकर पानी आधा हो जाए तो उसे सुबह सुबह खाली पेट गरम गरम चाय की तरह आप उसे पीजिए। ऐसा अगर आप कुछ दिन करते हैं तो आपकी बलगम वाली खांसी छू मंतर हो जाएगी, बलगम आना बंद हो जाएगा, खांसी आनी बंद हो जाएगी। दोस्तों, ये घरेलू नुस्खा बहुत ही आसान है और इसकी सामग्री आपको बड़े आसानी से मिल जाती है क्योंकि घर में हमेशा ये मौजूद होता है। दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में जरूरतमंदों को शेयर करें ताकि किसी का भला हो सके। फिर मिलते हैं हम नए नुस्खे के संग, नए वीडियो के संग। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।